नमस्ते वारिसनगर। वारिसनगर की आवाज आपके द्वार तक। हर दल की यही स्थिति है, लीक से हटकर जब तक आवाम के लिए नहीं सोचेंगे, लोकतंत्र की स्थिति मजबूत होने की बजाय नीचे की ओर जाता रहेगा। कुर्सी हित में ना सोचते हुए देश हित में सोचने का जरूरत है, चाहे कोई भी दल हो, कोई भी राजनीतिक संगठन हो। धन्यवाद। थैंक यू।